भैया बस Assalamualaikum viewers, I am Dr. Waris Iqbal, CBP chiropractor expert and you are watching my channel Chiro Expert. आज हमारे साथ एक पेशेंट आए हुए हैं जिनका नाम अब्दुल मजीद साहब है। ये टांग से आई हैं, हम इनसे मिलवाते हैं और ये अपने बारे में हमें बताएंगे। जी अब्दुल मजीद साहब, आप अपने बारे में बताएं। जी, आप कहाँ से आए हैं? टांग से तो क्या तकलीफ थी आपकी? इधर पैर दर्द करेगा। अच्छा, इसका आपने फिर कोई इलाज वगैरह करवाया होगा? इलाज ये देखिए, गोली खाएगा बस, इधर दर्द खत्म नहीं हुई, बाद में इलाज करेगा, गोली खाएगा खत्म हो सी। यहाँ के बारे में आपको किसने बताया? इधर दूसरा रूम में होटल से बैठा है, एक आदमी आया है, मैंने कहा मेरे गोली क्या वजह है, मैंने पैर बहुत ज़्यादा से मालिश किया है। जी जी, इंशाल्लाह तो उधर जाओ, इंशाल्लाह सही हो सी। अब आप कैसे महसूस कर रहे हैं? हमने आपका ट्रीटमेंट किया है, पहले से कितना बहुत बेहतर हो गया है? इंशाल्लाह कभी पुराना दर्द करेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपने एहतियात करनी है और उसको जो है ना, जैसे आपको बताया गया वजूद मजबूत होगा तो इंशाल्लाह ठीक है इंशाल्लाह। चलो, और आप खुश हैं? दूसरे लोगों को आप क्या कहना चाहते हैं? कोई किसी को तकलीफ हो तो क्या तकलीफ का मेरे से पता करेगा, जैसे मेरा अपना दर्द है आराम भी से मैं पता करेगा। जी जी, मैं जो बंदा देखा है ना बताएगा कि आ जाओ यार, मैं डॉक्टर दिखाएगा, डॉक्टर इतने इंशाल्लाह अब आप खुश हैं इंशाल्लाह? इंशाल्लाह। ठीक है, मेहरबानी।